वाले हैं, तो जितने भाई लोग बैठे ताली बजा दो यार एक बार, क्या बात है। और थोड़ी देर के लिए सामने जब धूप आ जाओ, हम देखो कोट वोट पहन के खड़े आ जाओ, थोड़ी देर के लिए आ जाओ, सामने खड़े हो जाएगा, फोटोग्राफ कर लेंगे, उसके बाद फिर आप ये प्रोग्राम को देखेंगे, एंजॉय करेंगे। आपको सच में लगेगा कि वाकई में ये जो जानकारी बताई गई है बहुत जरूरी, क्योंकि लोगों ने अक्सर सिर्फ नाम ही सुना है कि टीबी है, लेकिन किन लोगों को होती है ये नहीं पता है, और ये कैसे हो जाती है ये भी नहीं पता है। तो सारी बातें आपको इसी प्रोग्राम के जरिए हम आपको बताएंगे। तो चलिए जादू शुरू करते हैं, मैजिक। हेलो, अच्छा लगा आपको? तो ताली तो जोरदार बजाओ यार। अच्छा, एक चीज आपने अक्सर सुनी होगी मैजिशियंस को कहते हुए कि ये जादू जो होता है सिर्फ एक आंखों का धोखा और हाथ की सफाई होती है ना। तो आपके मन में एक सवाल आता होगा कि यार ये आंखों का धोखा कैसे हो जाता है, हम तो बड़े गौर से देख रहे होते हैं, है ना। फिर एक ट्रिक और चालाकी किस समय की जाती कुछ समझ में नहीं आता। तो मैं बताता हूँ ये ट्रिक और चालाकी होती कैसे, आंखों का धोखा कैसे हो जाता है। अक्सर मैजिक में क्या होता है कि बहुत सारी चीजें समझ में नहीं आती हैं, क्योंकि उनको समझना मुश्किल होता है, तभी तो मैजिक होता है वो। तो अब मैं कुछ ऐसा आपको करके दिखाता हूं जो समझने में आसान हो, जो बिल्कुल सिंपल हो, सीधा साधा हो। अब आप देख रहे हैं मेरे हाथ में मैंने रस्सियों के अलग अलग टुकड़े पकड़े हुए हैं। ये एक छोटे साइज की रस्सी है, उसके बाद ये बड़े साइज की रस्सी, और ये सबसे बड़े साइज की रस्सी है। अब मैजिक में क्या होता है, अगर कोई चीज इम्पॉसिबल है, यानी जो चीज नहीं हो सकती, जब वो करके दिखाई जाती है तो जादू होता है। ऐसे होता है ना, जो नहीं हो सकता वो कर दिया तो जादू है। अब इसमें इम्पॉसिबल क्या हो सकता है? क्या आपको लगता है कि इन रस्सियों को खींचा जाएगा तो ये बराबर हो जाएंगी? बताओ, रस्सियां खींचने से बराबर नहीं होती है। हाँ, अगर ये इलास्टिक होता तो शायद हम खींच के बराबर कर सकते थे, लेकिन वो भी कुछ समय तक रहता है जब तक उसकी इलास्टिसिटी रहती है। तो अगर मुझे इन रस्सियों को बराबर करना है तो मैं क्या करूंगा, रस्सियों को कुछ इस तरीके से पकड़ लूंगा। अब ये ऊपर से बराबर है, ठीक है। अब ऊपर की तरफ से बराबर है, लेकिन नीचे की तरफ से छोटी बड़ी ही है। तो जो सिरे इसके नीचे की तरफ है, इनको मैं क्या करता हूँ, एक एक करके ऊपर की तरफ लेकर आता हूँ और बाकी सिरों के बराबर इसको पकड़ लेता हूँ, इस तरह से। अब ये ठीक है, अब ये लगभग ऊपर से बराबर है, ठीक है, यहां तक सब ठीक है। अब ऊपर से तो बराबर है, लेकिन नीचे की तरफ से तो छोटा बड़ा साइज ही है, बराबर नहीं हुआ। तो मैं क्या करूंगा, वापस इसके 3 सिरे पकड़ता हूं और इनको खींचता हूं ऐसे। अब ये बराबर है। बजाओ बजाओ, कोई बात नहीं यार, बजाओ, अच्छा लगेगा। ताली बजाने के फायदे होते हैं यार, खून में रवानगी आ जाती है, योगा में बताया जाता है। तो बजाओ यार, खुल के बजाओ। इतना अच्छा भी होली का त्योहार हम सबने मनाया है, तो चेहरे में खुशी होनी चाहिए। सारे चेहरे कुछ लाल पीले नजर आ रहे हैं मुझे। चलिए, अब इसको इस तरह से समझना ज्यादा आसान है। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि यार जो हमने पहले देखा था वो सही है कि जो हम अब देख रहे हैं वो सही? थोड़ा जगह दे दो, 1 मिनट, गाड़ी निकल रही, थोड़ी जगह दे दो। थोड़ा सा आगे की तरफ आ जाओ, थोड़ा आगे की तरफ आ जाओ, हम रास्ता नहीं रोकेंगे। ठीक है, ठीक है, ओके।
अब जैसे कि मैं बता रहा था कि आपके मन में सवाल है कि यार जो हम अब देख रहे हैं वो सही है कि जो हमने पहले देखा था वो सही है। पहले आपने क्या देखा, रस्सियां हैं कुछ इस तरह से फोल्ड की हुई है, ठीक है, मैंने जेब से निकाली, इसके अंदर जो एक रस्सी है उसका साइज छोटा है ना, और जो दूसरी रस्सी है उसका साइज इतना बड़ा है, और जो तीसरी रस्सी है वो इन दोनों के साइज के कहीं बीच में है। ऐसे ही है। अब आपके मन में फिर से सवाल आ रहा होगा कि यार अभी तो बराबर कर दी थी, छोटी बड़ी कैसे हो गई, है ना, टेंशन हो रही है ना। तो भाई साहब ये फालतू की टेंशन है। हमने ये नहीं सीखना कि मैजिक कैसे होता है, हमने तो ये सीखना है कि हम टीबी से कैसे बचा सकते हैं अपने आसपास रहने वाले लोगों को, घर परिवार को। तो तालियां बजाइए, अब मैं आपको टीबी की जानकारी देता हूँ। सभी का हार्दिक स्वागत, वेलकम, अभिनंदन, खैर मकदम। टीबी यानी कि क्षय रोग, जिसे तपेदिक या ट्यूबरक्लोसिस भी कहा जाता है। तो आइए इसके बारे में हम जानकारी को लेते हैं इस प्रोग्राम के जरिए। 2 सप्ताह से लगातार खांसी होना, बलगम का आना, बुखार लगातार बना रहना, वजन में कमी का होना, ये सारे के सारे लक्षण टीबी के हो सकते हैं। तो आइए मिलते हैं इस टीबी से। देवियों सज्जनों, स्वागत है आपका इस प्रोग्राम में। नमस्कार देवियों सज्जनों। देखिए, 2 सप्ताह से लगातार खांसी का होना, बलगम के साथ खून का आना, बुखार लगातार बना रहना, वजन का कम होना, भूख ना लगना, अरे देवियों सज्जनों, ये सारे लक्षण टीबी के तो हैं। सांबा, कितना टाइम हो गया रे तुम्हें खांसते हुए? सरदार, पूरे 2 हफ्ते। 2 हफ्ते? इसका मतलब टीबी।
नायक नहीं हूँ, खलनायक हूँ। मैंने आज तक हजारों नहीं लाखों लोगों को मौत के मुंह में पहुंचाया है। गांव, गली, मोहल्ला, कॉलोनी, सोसाइटी, हर जगह आपने मुझे 80% अपने फेफड़ों में जगह दी है और 20% दूसरे अंगों में मेरे जवानों को घर दिया है। 2 सप्ताह से खांसी हो रही होती है। अरे भाई, आप चेकअप ही नहीं करवाते हो। अलकम के साथ खून आता है, चेकअप नहीं करवाते। शाम के वक्त बुखार आता है, अरे भूख कम लगती है, सीने में दर्द रहता है, फिर भी चेकअप नहीं करवाते हो। कितना अच्छा करते हो आप, कितना अच्छा करते हो आप। जो भी मेरे पास आया मैंने उन्हें गले से लगा लिया। आओ मेरे बच्चे, आओ मेरे गले लग जाओ और बहुत जल्दी मेरा राज होगा, राज होगा। और हर दूसरा आदमी मेरा शिकार होगा। टीबी का राज होगा, टीबी का। ठहर जाओ शैतान, ठहर जा। तू कौन है? मैं वही हूँ जो तेरा अंत करेगा। तू मेरा अंत करेगा, मुझे खत्म करेगा। तू जानता नहीं, मेरा नाम टीबी है, टीबी। और टीबी का नाम सुनते ही लोग गिला करते उसे छुपाते हैं, किसी से बात तक नहीं करते। ये लोग टीबी से इतनी गिला करते हैं। तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। टीबी वो सब पुरानी बातें थी। अब टीबी के बारे में लोग खुलकर बात करते हैं, टीबी के बारे में जानकारी को रखते हैं और कोई भी इसे छुपाता नहीं है। और हाँ, चंद लोगों को मारकर तो अपने आप को बहुत बड़ा समझ रहा है। कौन कहता है कि चंद लोगों को मारकर हजारों लाखों लाशों पे खड़ा मैं टीबी, जो भी गर्दन मेरे हाथ में आई, जिसने भी टीबी के इलाज में लापरवाही की, मैंने उसको छोड़ा नहीं, खत्म कर दिया। तू मुझ तक नहीं पहुंच सकता। टीबी हमारी गलतियों का नतीजा है तू। अब हम कोई भी ऐसी गलती नहीं करेंगे। अब हम टीबी के बारे में पूरी जानकारी को रखेंगे, तेरा पूरा इलाज करवाएंगे, पौष्टिक आहार रखेंगे और बहुत जल्दी लोग भूल जाएंगे कि टीबी की बीमारी हुआ करती थी। मैं तुम्हें भूल जाऊं, ये हो नहीं सकता। और तुम मुझे भूल जाओ, ये मैं होने नहीं दूंगा। मुझे खत्म करेगा तू? मुझे राजेश खन्ना समझने की कोशिश मत करना रे। और हाँ, प्रेम से जाने वाली बीमारी नहीं होगा। हमें पता है कि तू प्रेम से जाने वाली बीमारी नहीं है। मैं भी तेरे जैसी बीमारी को खत्म करने वाला सिंघम हूँ, सिंघम। इतनी बड़ी बातें करने वाले तू है कौन? कौन है तू? मैं हूँ टीबी मुक्त भारत अभियान। क्यों, मेरा नाम सुनते ही बिल्कुल चुप हो गया? टीबी मुक्त भारत अभियान, वो तो तू ही है जो मुझे खत्म करने पे तुला है। लेकिन क्या ये लोग तुम्हारी बातें सुनेंगे, तुम्हारी बातें मानेंगे? तू अकेला कुछ भी नहीं कर सकता। ये तेरी गलत फहमी है टीबी। पूरा भारत और सभी लोग मेरे साथ हैं। एक बार आप सभी जोरदार तालियां बजाकर बताइए। और हाँ, हम तुझे जड़ से ही खत्म कर देंगे। और तुम देखना, टीबी हारेगा, देश जीतेगा। आप भी
खामोशी, टीवी के बारे में सतर्क होना, ये सारी बातें निश्चित करती है कि मेरा अब बचना मुश्किल है। और टीबी अब तुझे खत्म होना ही होगा, मुझे मरना ही होगा, तुझे खत्म होना ही होगा। लगता है ये टीबी डिपार्टमेंट, ये सभी डॉक्टर पैनल मुझे खत्म करके ही दम लेगा। मेरी एक आखिरी ख्वाहिश है, इतिहास के पन्नों में इतना जरूर लिखना कि टीवी ने बहुत उद्यम मचाया था और भारत ने उसे जड़ से ही खत्म कर दिया, जड़ से खत्म कर दिया। हेलो, एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए। देखो, हमने आपके इलाके से एक टीवी को भगा दिया। अब अगर आपको कोई भी लक्षण दिखाई देता है, खांसी हो रही है, बुखार हो रहा है, वजन कम हो रहा है या भूख नहीं लग रही है, ये सारे लक्षणों को नजरअंदाज नहीं करना है, लापरवाही नहीं करनी है, क्योंकि अगर जरा सी गलती करते हैं तो ये टीबी जैसी बीमारी हो सकती है। चेकअप करवाना बहुत जरूरी है। और हमारे साथ हमारे डिस्पेंसरी से मारूफ सर आए हुए, मैडम आई हुई है। मैडम आ जाओ, एक बार सामने आ जाओ। सर के लिए एक बार जोरदार ताली बजा दूं। धन्यवाद आप लोगों का। और मैं कहूँगा नुक्कड़ नाटक वालों के लिए जोरदार तालियां बजाइए। उन्होंने ऐसे माध्यम से आप लोगों के जहन में डाल दिया बात को जो निकलेगी नहीं। हम चिल्लाते रहते, आपके जहन में बात नहीं जाती, लेकिन उन्होंने ऐसे अच्छे एक्ट से आपको समझाया है। सिर्फ इतना बताना था कि टीबी जो है बीमारी, इसके लक्षण पहचान में आ जाए ना तो बीमारी खत्म हो सकती है। एक आदमी 10 बना देता है, जब तक हम 10 को ठीक करते हैं फिर 10 बन जाते हैं। अगर हम पहले पकड़ लें उन 10 को तो हमारे 100 नहीं बनेंगे। और गवर्नमेंट ने यही कहा, लोगों को समझाओ, क्योंकि हमने बहुत सारी बीमारियां जो जड़ से खत्म की है। जो थोड़ा उम्र दराज लोगों के पहले चेचक निकलती थी, अब किसी को नहीं। पोलियो बहुत कम, रेयर, खत्म। इसी तरह गवर्नमेंट चाहती है कि टीबी को भी हम जड़ से नाश करें। और आप लोगों ने इतना टाइम दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। और हमारे भाई साहब कुछ देना चाहते। भाई साहब, आपकी हेल्थ अच्छी रहे, यही चाहिए, हमें यह नहीं चाहिए। आपकी